أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا في أمة الذي فاضلته إلى كعب كوسين وأكرمنا بولاية وسيه الذي ردت له الشمس مرتين وصلى إلى القبلتين بجاه نبي السيفين والرمحين وشرفنا بحب الزهراء. لطيف زلتنا نساء العالمين بجالنا من الباقين آدم صابر حسن والحسين وتسعة من ذرية الحسين الذين من بقى على مصابهم رجح حسناته وعمال السكرين وهم أئمة المشرقين وغداة المغربين صلوات الله عليهم ودعمة الله. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صلوات الله. حضرات گرامی سادات المؤمنین سلام علیکم توفہ یائے علی مدد پیر مرشد شوق اشارہ دے حکم نال آج دی مجلس میں ولایت علی علیہ السلام تے پڑھ مجلس شیعہ خیر البریہ تے دشمنان اہل بیت بڑے بڑے اعتراضات کر دین مسلک آل محمد دے دشمنان اہل بیت سب تو بڑا اعتراض کر دین کہ شیعہ علی ولی اللہ پڑھ دین انہاں دا کلمہ ویکھو تاں علی ولی اللہ اذان ویکھو تاں علی ولی اللہ نماز ویکھو او دے وچ وی علی ولی اللہ سجڑا یاد رکھی شیعہ علی ولی اللہ ایویں نہیں پڑھ دے مولا علی دی ولایت ثابت اللہ دے قران نال مصطفی دے فرمان نال مر کو تو مولا دے اعلان نال خود حضرت عمر دے اپنے بیان نال کتاب برادران اسلام دی بلا مبارکہ کہنا ڈیڑھ سو جیسے چلک ہے نظر کا حاضر آیا انہا معبری اکم اللہ دیا ہے توڑے میرے مرشد علی دی شان بچ اس ویلے نازل ہوئی جیسے سرکار نے رکوع دی حالت بچ انگوٹھی خیرات فرمائی ایسی تفسیر ہے مدینہ محمد مصطفیٰ دا آباد ہے ایک منگتا ہے مسیطے آ کیوں نہ کلو منگیا جڑے کار دیں کوئی شہر نہیں کھلتے ہیں منگتن کوئی شہ نہ میری ہاتھ بلند کر کے کہیں اللہ ماشاءاللہ میرے اللہ گواہ ہے نہ تیرے رسول کی بارگاہ سے خالی جا رہا ہوں منگتن دے شکوہ پر رفت صحابہ اکرام نے مجھے نبی سنے نبی پاک نے اپنے حضرے سنے تیرے میرے مرشد علی نے رکو دی حالت و چنگوٹی دی طرف اشارہ کر کے منگتیا نے سٹیے فرمایا منگتیا گرہ نہ کر شکوہ نہ کر مسیح تے نبی موجود نہیں نبی دا وارسہ علی جو منگتا موٹھی لے کے باہر نکلے سونا مکی تے مٹھا مدنی کالی کملی والی سرکار نے منتر پوچھا کوئی شاہ ملی ایک دیا ہاتھ بان کے کہندہ سرکار ضرور تو چوکھا مل گیا مصطفیٰ پوچھا کڑی شاہ کہندہ انگوٹھی کالی کملی والی سرکار فرمایا من عطا کا حضر خاتم منگ دیا تنہوں انگوٹھی دیتی کہا ہوں کہندہ زاکر راکے ہو سخی ہستی جڑی نماز پڑھ دیئے انہیں انگوٹھی خیرات دیتی ہے باقی دے سارے لوہے دے تانی تفسیر فتر قدیر علامہ شکرانی جلد نمبر 257 کا میرے ہاتھ میں تفسیر دور منصور علامہ جلال الدین سیوطی دے رائٹر میں جلد نمبر 297 ورگے دا سجا پاسا سونیا سودا میرے کول سارا نقد ادھار نہیں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماندے نے اے میرے مرشد علی نے کو وچ سر چایا نہیں جبریل علیہ السلام کے نازل ہو گئی نما اور جو کلا ہو رسول اللہ والذین آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون اللہ فرما
ਸਭਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੇ ਆਲਮ ਕੋਡੇ ਹਾਕਮ ਵਲੀ ਤਿੰਨ ਹਨ ਸਾਡੇ ਹਾਕਮ ਤੇ ਵਲੀ ਤਿੰਨ ਇੱਕ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਵਲੀ ਇੱਕ ਰਸੂਲ ਵਲੀ ਇੱਕ ਸ਼ੌਹਰ ਬਤੂਲ ਵਲੀ ਸ਼ੀਆ ਬੈਠਾ ਜਾ ਲੈ ਸੁਣਾ ਸੋਣਾ ਬਿਆ ਬੈਠਾ ਸੂਰਾ ਮੈਦਾ ਦੀ ਆਇਤ ਨੰਬਰ 55 ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਵਲੀ ਤਿੰਨ ਸਾਬਤ ਹੋਏ ਕਿਤਨੇ ਵਲੀ ਇੱਕ ਅੱਲਾ ਵਲੀ ਇੱਕ ਰਸੂਲ ਵਲੀ ਇੱਕ ਮੌਲਾ ਅਸੀਂ ਸ਼ੀਆ ਕਲਮਾ ਵੀ ਕਈ ਪੜ੍ਹਨੇ ਆ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲullah ਅਲੀਯੋ ਜਿਹਦਾ ਸ਼ੀਆ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾਹ ਪੜਿਆ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਵਲੀ ਮੰਨਿਆ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲullah ਪੜਿਆ ਹਕੂਮਤ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਇਕਰਾਰ ਕੀਤਾ ਪੂਰੇ ਵਾਲੇ ਵਾਲੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਰੂਹ ਤੀਸਰਾ ਵਲੀ ਹੈ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਜਾਂ ਇਨਾ ਮਾ ਬਲੀਓ ਕੁਮਲਾ ਦੀ ਆਇਤ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਬਾਹਰ ਕੱਢਣੀ ਪਏਗੀ ਜਾਂ ਅਲੀ ਜਨ ਵਲੀ ਨੂੰ ਨਾ ਪੜਨਾ ਪਏ ਜੇ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਦੋ ਵਲੀ ਹੁੰਦੇ ਅਸੀਂ ਦੋ ਹੀ ਗਵਾਹੀਆਂ ਦਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਤੀਸਰਾ ਵਲੀ ਹੈ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਸ਼ੀਆ ਸੁਣੀ ਭਾਈ ਭਾਈ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਖਾਰਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਮੁਨਾਜ਼ਰੇ ਦੀ ਖਾਰਜੀ ਮੌਲਵੀ ਨਹੀਂ ਮੌਲਵਾ ਮੁਫਤੀ ਨਹੀਂ ਮੁਫਤਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਦਾੜੀ ਵੀ ਟਾਈ ਸਾਂ ਤਰਾ ਮਨ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਹਰਤ ਨੂੰ ਪੂਜ ਅੰਗੂਠੀ ਦਿੱਤੀ ਤੁਹਾਡਾ ਅਲੀ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਪੜਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਅਲੀ ਕਹਿੰਦਾ ਅੰਗੂਠੀ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਅਲੀ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਨਾ ਟੁੱਟ ਗਈ ਅੱਜ ਦੀ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਬਚਾਂਗਾ ਜਾਂ ਖੈਰਾਤ ਬਚਾਂਗਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦੋਵੇਂ ਸ਼ਾਮਾਂ ਬਚਣ ਦੀਆਂ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਰੂਪ ਚ ਲੱਗਦਾ ਮੈਨੂੰ ਖਾਰਜੀ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਨੇ ਅੰਗੂਠੀ ਦਿੱਤੀ ਤਾਂ ਨਮਾਜ਼ ਟੁੱਟ ਗਈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੀ ਅੰਗੂਠੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਨਮਾਜ਼ ਟੁੱਟ ਗਈ ਜਨਾਬ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਕੰਦਲ ਵਾਲੇ ਜਿੰਦ ਨੰਬਰ 242 ਜਿਹਦੇ ਚ ਲਫ਼ਜ਼ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨਮਾਜ਼ ਪੜਾਉਂਦੇ ਸਨ ਕੁਝ ਪਲਾਂ ਬੜ ਸੰਬੰਧੇ ਪਿੱਛੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀਆਂ ਜੂਆਂ ਮਾਰਦੇ ਸਨ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੀ ਅੰਗੂਠੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿੰਨਾ ਅਲੀ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਟੁੱਟ ਗਈ ਜਿਹੜੇ ਨਬੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਤੜਕ ਤੜਕ ਜੂਆਂ ਪੇ ਮਾਰ ਜਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਮਾਮਾ ਬਣਾਈ ਫਿਰਦਾ दौलत मिली नहीं अरे भाई हमको जिंदगी से दर्श यही मिला है उस जिंदगी पर लानत जसमेर नबी कि हजार मैं कलमे च सिर्फ मुस्तफा दा ही ना ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਮੇਰਾ ਜੀ ਸਮਝਿਆ ਨਹੀਂ ਨਬੀ ਬੜੇ ਨੇ ਪਰ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਕਲਮ ਜਨਾ ਲੈ ਲਿਆ ਸਾਰੇ ਨਬੀ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆ ਗਏ ਸਾਰੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੱਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜੇ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਕਲਮ ਜਨਾ ਲਿਆ ਸਾਰੇ ਨਬੀ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ ਵਲੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਹੈਦਰ ਇਕਰਾਰ ਦੀ ਬਿਨਾਏ ਦਾ ਇਕਰਾਰ ਕੀਤਾ ਸਾਰੇ ਵਲੀ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ अली रजा खोखर सैयद मोहम्मद शहन शाह बंगला यासमीन इमरान शाह काजमी एंड के किताब करन दे सारे सुन के जाया गया शहर की तू जावा तो लभ जाने घर आ तीनों कट्ठे पढ़न दे ते जे मैनू आखन दे ते मैं खलवा दे पढ़ तवज्जो है
बाबू तू खड़ा मिंबर ते कुरान मेरे हाथ में ते कूड़े ते बार बार और सजना तेन कड़ी जगह कोली नु वली दा लिखा दिखावा हदीस दे विच कोली नु वली दा चंद ते लिखा विखावा अली नु वली दा सूरज ते लिखा विखावा अली नु वली दा नाम ते लिखा विखावा अली नु वली दा कलम ते लिखा विखावा अली नु वली दा आसमान दे तरात ते लिखा विखावा अली नु वली दा पाड़ा दी चोटियां ते लिखा विखावा इस तरह तीन परिते दे मत्थे ते लिखा विखावा या जिब्रील दे परां ते लिखा विखावा किताब सिराज गुरू मूसा अलैहि सलाम दे साहब मुबारक ते तीन रंग दी शब्द पट्टियां सन उन्हां ते की लिखिया सी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अलीयुन मुसलमाना पढ़ ले अली वली ला नहीं ते मूसा नबी दा डंडा सलवाद बने बावाद बनाउंदा एक जगह पीर मुर्शिद एक जगह एक मुफ्ती नहीं मुफ्ता मुफ्ता कहन लगा जेड़ा कोई अली वली दा साबित करे सी रिश्ता देसा पानी मैंने राता किया मैं सोचा सुनहरी मौका वाले चैलेंज मैं कोई ना करे कोई चार कु साल होगी पर नहीं गया वेला नहीं मैं चाली को किताबा लाके चला गया पिंड में किताब मैं चाके दिखाई मेरे हाथ में किताब है जनाबी अल मवद्दत किताब का नाम है जनाबी अल मवद्दत है तेरे टुम या नाम सुलेमान कंदोजी बल्कि हनफी मुफ्ती आदम की सिंह तीन ये जिंदे ने बल्कि दो है सवाईदा 296 वर्ग का सच्चा पास पाक मुस्तफा इरशाद करबा मा शतदान कुज मोहम्मद आलम पाक हो सी नाम उस दल वाले हमद हो सी जिस ते लिखिया सी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अली अन वली अल्लाह जनाबी अल मुवद्दत ना होवे जिल्द नंबर दी 2 ना होवे 296 ना होवे वरके दा सच्चा पाता ना होवे नबी दा आलम पाक करवाए हम ना होवे कलमे चढ़ी नबी दा लिखिया ना होवे असी शिया अली नबी दा पढ़ना ही छड़ दियां अपना बैठा या बेगाना सैयद गैर सैयद शिया सुन्नी अंदर लै बोल लै कदी भुल के भी कलमे विच अजान विच या नमाज विच अली नबी दा दी मुखालफत ना करी मगर ना 5-12-14 दे अरम दा साया नसीब नहीं होना फिर बनू मैया दी माई चंडो दे चंडे थल्ले तेरी मेरी क्या हैसियत है पूरे आले आले अकेले तो नवाज बबना बबना अली की सक्की मां उस वेले तक जन्नत की खुशबू नहीं सूंघ सकती जब तक पुत्र की बनाए तक साड़ी शियत किताब वाले तकादात शाह शुरू के बाद तकादात शाह मुखबी बरादर ने इस्लाम की किताब मेरे हाथ में किताब उन अदमिनत वाला अमकना इस किताब का सफर 473 वर्ग का सज्जा पास है आखिरी सतरन जो मौला अली ने इस्लाम की वालदा की वफात हुई नबी ने अपनी अबा उतार के कफन वास्ते पेश की थी मां जो आख्या सारे मुसलमान रल के जिन्हों मां आखन मुड़ मोमिनीन कहते हैं जिन्हों मुस्तफा मां फरमाव फातिमा बिनते असद कहते हैं तवज्जो है मैं गल मुकम्मल करना तो कोई ऐसा सवाल नहीं जिदा जवाब मैं मिंबर से ना दिता हो क्योंकि मैं शहीदा की कनीज का पुत्र शहीदा दिया मैं जुतियां चुकन वाला चोरी चुकन वाला नहीं एहतराम को चावन वाला ना को मैं जुती चोर बोल रही मैं दिन बार कश पढ़िया मुर्शिद भाई उठे आ गया मैं शहीदा दिया जुतियां चुकन वाला एक शमसी सैयद कहता है हैदरी साहब मीना हो गया मेरी चार जुतियां नहीं पीया जुतियां वेटे छितरां विच दाफा फरावा दुआ मंगिया करो ताकि बड़ा इत्तेफाक करना पड़े ने अपनी निगरानी चाची जान कबर में उतारिया कबर से बह के तलकीन पढ़ी अजीशिया तलकीन पढ़ने ना जो कि मुमर बहुत हो जाए
ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੀਆ ਤਲਕੀਨਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਦੇ ਤਲਕੀਨਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਰਦਾ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੋਈ ਨਹੀਂ। तलकीन पढ़ के पार होकर हुजूर ने जुमला इरशाद फरमाया, हुबब नु के वो तेरा बेटा है, वो तेरा बेटा। सहाबा किराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाईन और ना खजा सुना जा किसी की कब्र पे बैठ के तू सामने कर पाए, वो तेरा बेटा है। नहीं मां जी कोई नवी कब्र आई मुस्तफा कर पाया मेरे रजी अल्लाह राम पूरा जो मैं जानना तुसी नहीं जानदे कब्र दे उत्ते बैठा सा मिट्टी मेरे दिल काट दी। मैं कब्र दे हालात देख रहे थे, तलकीन पढ़ के फार होया जन्नत दी हुराइयां ने मेरी चाची दा नु कब्र च बिठाया सवाल करने वास्ते। मुबशर बशीर है ना मुनकर नहीं, मुनकर मुनकर की कब्र में आता है, मोमिन की कब्र में मुबशर बशीर आते हैं या फिर वाला बे शबीर आते हैं। अली हक अली हक फरिश्ता पूछा तेरा रब कौन है, बिंदिया से फरमाया अल्लाह हो रबी आयत का जान अल्लाह मेरा रब। फरिश्ता पूछा मैं नबियों की तरह नबी कौन है, फरमाया नबी जी मोहम्मद रसूलुल्लाह। नबी पाक फरमाया कब्र दे विच मौला अली दी वालदा कोल फरिश्ता तीसरा सवाल कीता, मां नी मामू के मंगलियो के या फातिमा तो दिन ता सादे आ फातिमा बिन तैसद ता तेरा वली कौन, तेरा इमाम कौन। मौला अली दी वालदा थोड़ी देर बाद चुप कर गईया। मौला अली दी वालदा ग्रामी इस वास्ते चुप नहीं कीता कि मौला अली दी मां नु पता नहीं सी, बल्कि सोचना शुरू कीता मैं हैदर खान दम फरा खान दरगाह मा खान सदा खान सदा। नबी पाक ने कब्र पे बैठ कर हुक्म दिया, हम अपने चाची जान का बात बताने की जरूरत नहीं है, परी तक बता दे तेरा बेटा हैदर ही तेरा वली और इमाम है। शिया सुनी भाइयो मौला अली की वालदा फरमाया इतनी अली की बड़ी बड़ी दा की मामी मेरा बेटा अली है, वली अल्लाह कोई मेरा रहबरा पेशवा है। बाबू रू खड़ा मिंबर ते कुरान मेरे दुआ हता ते सैयद दी मौजूदगी च कह रहे कूड़े ते बार बार। मौला अली दी वालदा ने जदों जुबान केरी वली दा जारी कीता शिया सुनी भाइयो उस वेले जन्नत दी बारियां कब्र दे विच खोल दित्तियां गईयां ने, जन्नत दीयां खुशबूआं दे हुल्ले कब्र विच उस वेले आए ने जदों मौला अली दी वालदा ने जुबान नाल अली वली दा पढ़े। मर जाना जहान छड़ जाना मुसलमाना जिद दा इलाज हकीम लुकमान कोल भी नहीं सी। जदों अली वली दा तो बगैर अली दी सच्ची मां दा गुजारा नहीं, खच्चर अली दा की बनेगा। जो मौला अली की सच्ची मां का बगैर तेरी तो बगैर गुजारा नहीं। चढ़ के बड़े चुप बैठे हो, चढ़ के आने वाली तेरी तो मैं पीड़ा की गल सुना लगा। कौन पीड़ा को बीबी आई, बाबा जी मैं बड़ी सख्त बीमार हाँ, बाबा जी दवाइया नहीं तैयार करके दी। मैं क्या बाबा जी के कोई पैसे? बाबा जी आख्या नहीं पैसे नहीं चाहिए। नहीं बाबा जी कोई तो शायद होनी चाहिए, और मैं नहीं कोई पहन तेरे को नहीं लैना। क्यों नहीं लैना? मेरा नाम आयशा ऐसे को मैं पैसे लगता चंगा नहीं, मैं सज तेरा पैसे चल बात बड़ा किसी ने लिखा जी गार वाली आयत के बारे में जरा बताएं, गार वाली आयत
इन्हों का जोड़ा मौली उठता कार च बढ़ता जोड़ा उठता कार च बढ़ता होर पछाण मेरे को सुने सौदा निकत हों किताब दरबारी रात सरकार आख्या कि मैं जाना हिजरत करनी किसी ने आख्या मैं नाम नहीं लेंदा मैं बरपा कुवारी शरीफ बच्चे नबी पाक फरमाया नहीं मैं तेरी उठनी ते नहीं चढ़ना पैसे देने तो बगैर लार कबोल है इला पिस्सा मन पैसे देंगे तू पैसे दस कि पैसे मदारत रूप चो पढ़ रहे हैं गल नहीं कर रहा उन्हें क्या सरकार सिद्धी की गल है दो उठनिया लिया सन मैं 400 दिया काशा पाया उन्होंने पालिया तो होर भी उन्होंने पते छते भी पाए करो 900 दियो चली मार दिया पुत्रा साढ़े को गार की पुछना जिन्ना औखे टाइम भी रसूल ने दुकानदारी नहीं छी साढ़े की पर शिया स्वागत नहीं मन शिया स्वागत नहीं मन मैं शिया का मता जी है जिसका पुत्र सादा का बुला फकीर के डेरे से शिया हो ऐलान करना सलाम हो सहाबा रसूल पाक खलोता मैं तेन इंजील क्या सुना सुनो ये जबूर क्या कोई सकरा अल्लाह फरमाए मेरा सोना हबीब तू यतीमनिया ना चिड़क कुरान पे पढ़ तू यतीमनिया ना चिड़क सख्ती न कर साए मेरा सोना हबीब तू भी तुरे यतीम सा मैं अल्लाह तेन पालिया मैं अल्लाह तेन पालिया برادران اسلام کی کتاب تفسیر کرائے قرآن چ لکھا نبی پاک کسی مسئلے سے غصے چ آئے تے پاک رسول نے جناب زینب ام کلثوم تے جناب رقیہ نو چھڑ دیتا اللہ کیا سونا تو یتیم سائیں یتیمیاں نو نہ چھڑ برادران اسلام کی کتاب وچ حضور غصے چ آئے تے چھڑ دیتا تے اللہ کیا یتیمیاں نہ چھڑ پوچھو مولوی جی تسی زندہ ہو تہاڈیاں کیویں یتیم ہو سکدیاں ہیں قرآن کہندا قرآن
यतीम का लफज है, कुरान कहता है यतीमियां सन, मौलवी कहते सकियां तीन सन, अल्लाह की मनी है मौलवी अब्दुल्ला की मनी है। चलो जरा तारीख के हवाले से थके नहीं बैठे थे, इस चीज का वेट कर रही हैं, छह मिनट मेरा टाइम बाकी है। अच्छा अभी तक मैं किताब मेरे हाथ में मुंडा निकाली अकीदे की किताब का सवर वाले दया चौधरी है बरादरा ने इस्लाम की अकीदे की किताब है, ये भी कह के नबी पाक साहब जो लाग 33 साल से सन 33 साल से जनाबे रुकैया पैदा हुई तो नबी पाक सन 35 साल से जनाबे उम्र कुलसूम पैदा हुई नबी पाक हुए 40 साल से ऐलाने नबूवत किया। अबू लाल ने उठ के नकल लाई कुरान ने आयत नाज़िल फरमाई तब्बत यदा अबी लहब टूट जाए तेरे हाथ जिन से मेरे रसूल की गुस्ताखी। ऐ सुन्नत वाल जमात सारे का कीता दोस्तों का तौबा नऊज़ बिल्लाह तौबा नऊज़ बिल्लाह इस शरफ एक अकबर में कीता कि हुजूर ने अपनी बेटी कुलसूम ते रुकैया इन्हों की शादी अबू लहब के दो मुंडिया नाल कीती सी, एक का नाम सी उतबा दूजे का नाम सी उतायबा उतबा उतायबा। नबी पाक ने जी तो 40 साल की जिंदगानी मुबारक ऐलान नबूवत फरमाया अबू लहब ने नकल लाइया कुरान की आयत नाजिल हुई मुआशरे में अबू लहब जलील होया घर जाके कहिंदा रा सिंह रा सिकमा हराम हूं इलम कुफारे कबल अते मुहम्मद है। अबू लहब घर जाके कहिंदा उतबा उतायबा ना तुम मेरे मुंडे ते ना मैं तुहाडा अब्बा पर बाय मैं थोड़ा प्यो ताँ वहाँ जो तुम मुहम्मद दिया धियां तलाक दे के घर कर लो मैं बड़े जल जला उठानी पड़ी जी कुरान चाहे चाहिए तो मेरे घर पर आई दोबारा सुनो पाक रसूल 33 साल के सन जनाबे रुकैया पैदा होना ऐसे सुन किताब सुनता पाक रसूल 35 साल के सन जनाबे उम्मे कुलसूम पैदा होना 40 साल की जिंदगानी मुबारक वेच रसूल ने इलाने नबूवत किया तो रुकैया तो उम्र कुलसूम तलाक भी हो गई चलिया तलाक वेले एक बच्ची की उम्र बनती है 5 साल एक की बनती है 7 साल ये रसूल दिया धियां सन तो पलिया कितने इन्हों का निकाह किन्ने पलिया इन्हों का जेल कितने 5 साल 7 साल की उम्र च तलाक सलवाद मिंबर से खड़ा मैं कुरान विचों 40 आयत मिंबर से सुना सकना कली थी ज़हरा ए मुस्तफा जै रसूल पाक दी और भी कोई धी सी तो 10 चादर तकदीर थले कि रसूल की कोई होर भी धी होंगी 10 बाद आई एक बंदा कहता है धियां रसूल दी है सोबाले फिर मर गई जिंदा गया तो बाल लान दिन माके चल धियां मर गई सन जवाई तो जिंदा सी उन्हें फट लिया ऐसे तधीर चादरे तधीर एक मुबाला एक जिदी मुबद्दत वाजब एक मुबद्दत गुरपुरबा च एक फिर कुरबा च एक जिन्हें रसूल ने वास्ते सर कुरबा हका हक दा फरमाया जागीर फदक को एक जो होर भी कोई रसूल की धी होंगी तो दो मरने वो भी सलवाद जी गुंजदी हकदार एक जंग तो जान लग्या 7 वाह करते जिन्हों रसूल मिलते सन एक जिदी शादी से तारा उतरिया एक जिदी शादी का जिक्र कुरान च महाराज बाहर ने जल तक वो एक बसा तो मिली एक जिन्हें सब तो पहले रसूल नाल बाद मसाले रसूल से मुलाकात की थी वो भी एक जिहड़ी असली महबूबा है रसूल है रसूल की बेटी एक याद रखना शिया सुनी फाई पाक रसूल का फरमान है तुहाड़े दो बच्चे हो एक का मत्था चूमो दूजे का ना चूमो तो तुम बच्चों के हक में ज़ालिम हो अदर करो मैं रसूल हाँ मसाफा का दर्स दिना रसूल ने खून जी एक दिता है सारा फलक जी एक दिता है जो होर भी रसूल दी होंगी उन्होंने भी कोई जायदाद दें दे। जो तो चूमन के बारे हुक्म है कि एक का भोसा लफो तो दूजे भी इको भोसा जरूर दियो करना औलाद के हक ज़ालिम हो गए या रसूल के जुलम वाला लेबल लगता तौबा नौज़बिल्लाह ऐब लगता अदमे मसावात है या मनना पेगा दूजिया पलदियाँ सन सकियां नहीं सन सकी एक ही चीज़ का ना सही सारा सलाह
हर वे कुमार मर गई सन अमदार जी बोत को हिजरी मैदान है उहद जो किसी इंसान ने आख्या कर कुतला मोहम्मद ने सफा नबी पाक शहीद हो गए क्यों ही आवाज फातिमा तू ज़हरा सुनी जन्नत की सरदार बीबी के कन्ना से बाबे की शहादत की खबर पहुंची आज मदीना तबा उहद रसी हाशमी औरतों ना लिया हसनैन की मानी मातम करती हुई मदीने तो उहद तक पहुंची मातम करना कमियां का ही काम नहीं जन्नत के सरदारा की सुन मैदाने उहद तक मातम करती रसूल की इकलौती बेटी ज़हरा हुज़ूर जख्मी सन शिया सुनी पाई बदारे हजरत अली अलैहि सलातो वसलाम छागल च पानी लैके आए सन जनाब सैयदा ज़हरा सलाम उलैहा अपना दुपट्टा साड़िया पानी नहीं सी जीते खून नहीं सी रुकता दुपट्टा साड़ के राख जख्म भर दी मेरा शिया और अहले सुन्नत सोना फिरा औलाद होने के नाते वालदैन छिक खिच इको तरह मिलती है ये जे रसूल दियाँ होर भी धियां होंगे सखियां तो रसूल के बारे जो आख्या शहीद हो गए ने किसी ने आवाज लाई कली ज़हरा मिलती है जख्म धोन वास्ते राख अपना दुपट्टे की साड़ के जख्म में पाण वास्ते जो होर भी सखी थी होंगी मैदाने उहद च वो क्यों नहीं आई वह प्यो नहीं सी धियां से बहस ना करया कर मुसलमान तेरे दरबार में राजी एक भी नहीं है फकीर के डेरे से खड़ा मर जाना जहान छड़ जाना जेदा इलाज कोई नहीं मुसलमाना हलफन बयान देना कुरान सर से रख के हदीस की किताब बुखारी चाह के रसूल के विशाल तो बाद रसूल की इकलौती धी ज़हरा आइए दरबार में अपना हक फदक लैना सैयदा ज़हरा नूं मिलिया नहीं रोंदी दरबार चो वापस आइए किथे जिथे जनाबे ज़हरा सलाम अलैहा मौजूद सन लै नबी आलिया फरमाया मैं परेशान होने की लोड़ नहीं एक फतक तेरी दूजी तुम्हारा बकत मकान छदी जन भी बिठाई मार के नहीं रोके फरमाया ज़हरा मैं फतक नूं नहीं रोंदी कई घंटे दरबार में खड़ी रही है मुसलमान फतक ना देंदे ना सही कोई कहिंदा मुहम्मद दी धी है थोड़ी देर बैठी जा ज़हरा कोई होर मेरे ते सवाल करे प्या करे तू सवाल ना कर क्यों जेड़े हालात दरबार च मैं वेखा ही मैनू पक लग गया ज़हरा तेरे सर ते चादर नहीं रण दे शाम फरमाया मां चादर की फिक्र ना कर जी दा गाजी जिया वीर अदादारो मैं किवें जुमला बयान करा सानिए दारा फरमान के मैनू मां की गल उदो याद आई जो किसी ने दस मुहर्रम नू करबला दे टीबे ते चढ़ के आख्या लूटो तबरुका अलियो बतूल को कैदी बना के ले चलो आले रसूल अला अलामतुल्लाह है अल कौम सादिकी सयाद अल मदीना कलम अय्याम कलम